दोस्तों, इस बंदे को इस जमी हुई झील में कुछ चमकीली चीज दिखाई देती है, जिसको मार्क करके यह बंदा जमी हुई बर्फ वाली झील को खोदने लगता है। दोस्तों, एक बार इस बंदे को इसी जमी हुई झील में बहुत बड़ा खजाना मिला था। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस बंदे ने पूरा बर्फ को तोड़ ही दिया है, लेकिन इसके अंदर क्या चीज निकलता है दोस्तों? इससे पहले यदि आप इस वीडियो को इंडिया से देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और यदि आप इसको पाकिस्तान से देख रहे हो तो कमेंट कर दो। देखते हैं इंडिया वाले जीतेंगे या फिर पाकिस्तान वाले। इस बंदे को तो इस झील के नीचे बहुत ही कीमती मोतियों वाली सीप मिल जाती है।